दोस्तों, अमेज़न जंगल विश्व का सबसे बड़ा जंगल। यहाँ अनेकों तरह के रहस्यमय जीव जंतुओं का निवास स्थान है। इस जंगल को वर्षा वनों का राजा कहा जाता है। ऐसा कहा जाता है कि अमेज़न जंगल की खोज आज से करीब 11,200 वर्ष पहले हुई थी। दोस्तों, इस जंगल का क्षेत्रफल 21 लाख वर्ग मील है। इस जंगल की सबसे खास बात यह है कि दुनिया में सबसे ज्यादा ऑक्सीजन अमेज़न जंगल से प्राप्त होता है। इस जंगल का सबसे ज्यादा 60% भाग ब्राजील में, 13% भाग पेरू तथा शेष भाग कोलंबिया, वेनेजुएला, इक्वाडोर, बोलिविया, गुयाना, सुरीनामा और फ्रेंच देशों में है।